हजारों मास्क की ख्वाहिश की हर ख्वाहिश पे दम निकले, करूं जो क्लीन हाथों को तो साबुन हद से कम निकले। और सुना जब से कोरोना तेरे मोहल्ले में है आया, बहुत बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। अब क्या होगा, आप सोचिए कि प्रेमी प्रेमिका दोनों में बड़ा प्यार हो, बाद में पता चले कि प्रेमिका का मोहल्ला क्वारंटीन हो गया है, कितनी दिक्कत आई लोगों के सामने।